अगर आपके चूज़ों की नाक के अंदर से रतूबत आ रही है, आपके चूज़ों में गले से सांस लेने का मसला आ रहा है, गले से खड़ खड़ की आवाज़ आ रही है, या आपके चूज़ों को बुखार है, या आप देखते हैं कि जब आप अपना चूज़ा पकड़ते हैं उसको हाथ लगाते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म महसूस होता है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को एक ऐसा प्रोडक्ट बताएंगे जिससे ये सारे मसाइल जो है सॉल्व हो सकते हैं। इससे साथ साथ ये बताते चले, ये चूज़ा फॉर सेल है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे अपने फॉर्म का है। ठीक है, जो दोस्त रब्ता करना चाहते हैं वो इस नंबर पर रब्ता कर लें। अच्छा, अभी पर आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले मैं आज जिस प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ वो आपके पास एरीनेक है। एरीनेक के अंदर फार्मूला होता है इफोब्रूफिन सिडोफिरल HCl। ये एक सस्पेंशन है, 120 मिलीलीटर की पैकिंग है। ये किस किस के लिए इस्तेमाल होता है, और ये किसके लिए इस्तेमाल होता है? जब आप देखें कि खांसी हो, बुखार हो, नज़ला हो, ज़ुकाम हो, फ्लू हो, तो उससे ये आराम देता है। ठीक है, उससे ये कैसे आराम देता है उसका तरीक़ाकार आपको बताता चलूँ कि इसके अंदर ब्रूफिन होती है मौजूद, जो इसको ठीक करती है। तो अब ये 120 यानी 110 रुपये की या 100 रुपये की पैकिंग में ये जो मरकब है, ये जानवरों के लिए आब हयात से कम नहीं है। इस मरकब को आपने कैसे इस्तेमाल करना है और किस डोजेज के साथ इस्तेमाल करना है, आपने एक चम्मच यानी 1 cc 2 cc 1 लीटर के हिसाब से आपने इसको इस्तेमाल करना है। अगर मसला ज़्यादा तो 3 cc भी लगाया जा सकता है। और लगातार अगर आप एहतियात के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप लोगों ने हाँ हफ्ते के अंदर या 15 दिन के अंदर 2 दिन चलाना है, एक सुबह के पानी के अंदर। लेकिन अगर आप इलाज के तौर पर इस्तेमाल करवा रहे हैं, ठीक है, इस सस्पेंशन को, तो फिर आप लोग दोस्त जो है वो लगातार सुबह शाम जो है 3 दिन तक इसको चलाएंगे। अगर 3 दिन से अफाका आ जाता है और फिर आप 5 दिन तक बल्कि 7 दिन तक इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। इससे क्या होगा, इसका जो फार्मूला है और वो इसके लिए है कि दर्द होगा इसके चूज़े की बॉडी के अंदर, या उसे ज़ुकाम होगा या नज़ला होगा, तो ये प्रोडक्ट उसको जो है रिलीफ़ देगा और इनडायरेक्टली आपका माल जो है फ्रेश रहेगा। जब आप इस तरह की स्ट्रेटजीज़ एहतियाती तदाबीर पहले ही इस्तेमाल करवा लेते हैं तो फिर इससे आपके चूज़े को जो है ना वो वेट गेन करने में भी इजाफा होगा, उसका हेल्थ स्टेटस भी अच्छा रहेगा, इनडायरेक्टली इसकी FCR अच्छी आएगी और आपको प्रॉफिट होगा। तो ये इफोब्रूफिन जो है पेसिडो HCl जो है ये एक बड़ा कारआमद, और ये आपको नज़दीकी किसी भी मेडिकल स्टोर से, ये इंसानी दवाइयात का ये जो प्रोडक्ट है, और आप इसको इस्तेमाल करके अपने चूज़ों को, मुर्गियों को और पट्ठियों को सबके लिए ये इस्तेमाल किया जा सकता है और इन सिम्टम्स के अंदर इस्तेमाल किया जा सकता है। और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक